हेलो मिस्टर उजेश, प्लीज पिक अप द कॉल। उजेश जी, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं। आपके चाहने वाले का कॉल आया है उजेश जी, कृपया फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। कोई आपको तहे दिल से याद किया है उजेश जी। मिस्टर उजेश, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपको बहुत ही अर्जेंट कॉल किया है उजेश जी। आप जहाँ भी कृपया कॉल उठाइए, नहीं तो कॉल कट जाएगी। मिस्टर उजेश, प्लीज पिक अप द कॉल।